अरे पापा खांसी तुमका बहुत लग रही, चलो तुमका दवा ले चले। चलो चलो दवा ले लेते चलो। ठीक जाता है। अरे तुम हो कहाँ पहुंच गए? अरे इधर आओ भाई, इधर आओ, खांसी का दवाई लेने चलना है, चलो। वहाँ छत पे चल गया। अरे यार पापा तुम भूला कैसे भूल गए? अरे यार पापा बहुत बुरी खांसी आ रही, चलो जल्दी चलो जल्दी चलो। अरे यार पापा तुम चलो जल्दी दवा लाओ चले यार, एक हाथ में चला जी मां। डॉक्टर साहब कौन? हेलो हाँ डॉक्टर साहब। कहाँ पापा तुम्हें वहाँ पहुँच गए? पापा तो गायब हो के पहुंच गए।